السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه نعم نحن مع كتاب يا ابني للشيخ علي الطنطاوي يقول فالبلاء كله من هذه المغريات فرماتے ہیں کہ ساری آزمائش جو نوجوانوں پر آئی ہے جو بے راہ روی آئی ہے جنسی شہوت پوری کرنے میں اور انارکی میں اور ان کے بے راہ رو ہونے میں ومن هذه المغريات ان اسباب کی وجہ سے ہے جو برنگیختہ کرنے والے فوش پرامادہ کرنے والے اسباب اغرا یغری اغران برنگیختہ کرنا بھڑکانا ابھارنا المغری اسم فاعل بھڑکانے والی چیز اس کی جمع المغریات بھڑکانے والے اسباب من دعات الشر ساری بلا و شر کے دعیوں سے آئی ہے رسول ابلیس ابلیس کے ایجنٹوں سے آئی ہے ایجنٹ ہیں ابلیس کے یہ لوگ جو بدکاری کو رواج دینا چاہتے ہیں دنیا کے اندر ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشة فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرة واللہ یعلم وانتم لا تعلمون الذین یزینون للمرأة التکشف والتبرج والاختلاط باسم المدنية والتقدمية والنهضة النسائية یہ ابلیس کے ایجنٹ جو کہ عورتوں کے لیے عورت کے لیے مزین کر کے پیش کرتے ہیں تکشف برہنگی کو والتبرج بناؤ سنگار اختیار کرنے کو والاختلاط مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ چلنے اور ان کے اندر گھل مل جانے کو عورتوں کے لیے مزین کر کے پیش کرتے ہیں کہ تم ایسا کرو تمدن کے نام پر اور تقدم کے نام پر اور عورتوں کی ترقی کے نام پر النهضة ترقی وما يعنون بالمرأة إلا كعناية الجزار بالنعجة يطعمها ويدفع يطعمها ويدفع عنها ويحميها ويسمنها ولكن للذبح ان کو عورتوں کے اوپر کوئی توجہ نہیں دینا ہے عورتوں سے ان کو کوئی سروکار نہیں ہے الا کعنایت الجزار بس ان کو تو عورتوں پر ویسی ہی توجہ ہے جیسی کہ توجہ قصائی وہ مینڈے پر دیتا ہے بنعجہ بھیڑ پر دیتا ہے جو تعیموہا اس کو کھلاتا ہے اس کا دفاع کرتا ہے پریشانی دور کرتا ہے یحمیہ اس کی حمایت کرتا ہے تمام تحفظ دیتا ہے اس کو موٹا تازہ کرتا ہے لیکن کیوں؟ ذبح کرنے کے لیے ایسے یہ عورتوں کو یہ ہرا باغ دکھاتے ہیں لیکن ان کا مس یوز کرنے کے لیے والذین دعبوا علی نشر صور العاریات یہی لوگ ہیں جو مسلسل عریاں تصویریں شائع کرتے ہیں عریاں عورتوں کی تصویریں العاریات عریاں عورتوں کی تصویریں شائع کرتے ہیں اپنے مجلات میں دعبہ مسلسل کوئی کام کرنا من الممثلات الاجنبیات اولا ہیروئنوں کی تصویریں جو غیر قوم کی ہیں سب سے پہلے ثم من بنات المدارس پھر مدارس کی لڑکیوں کی بدعو الریاضہ ایکسرسائز کے نام پر کے دعوے سے نساء السواحل اور ساحل سمندر پر جو عورتیں ہیں ان کی تصویریں بحجت الاستیاف اس دلیل سے کہ یہ گرمی کا موسم گزارنے کے لیے یہ یہاں
हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और जश्न मनाते हैं। وَعَمِلُوا عَلَى ذَلِكَ الدَّهْرَ الدَّهْرَ الطَّوِيلِ और इस पर उन्होंने एक लंबे ज़माने तक काम किया। عَلَى خُطَّةٍ مَرْسُومَةٍ مُتَعَيَّنَةٍ और जी नक्शे बनाए हुए प्लान के मुताबिक, व सबील मुअय्यना और मुअय्यन तरीक़े के मुताबिक, साबिरीन मुहतसिबीन लिवजही इब्लीस और बड़ी उन्होंने कुर्बानी दी और इब्लीस की रजामंदी हासिल करने के लिए उन्होंने ये किया। लौलाहुम अगर ये लोग ना होते, लौला मजल्लातुहुम इनके मजल्ले ना होते, लौला तिलकर रिवायात ये अफसाने ना होते, मिन क़िबल हातिकल अफलाम मिन कब्लु इससे पहले, वहातिकल अफलाम मिन बादु और फिर ये फिल्में ना होती बाद में, पहले तो रिवायत अफसाने आए फिर फिल्में आई, अगर ये चीज़ें ना होती, लौला अल्लज़ीना तखर्रजू बिमदरसति दलाल और अगर ये मदरसतुल दलाल गुमराही के कॉलेज से फारिग होने वाले लोग ना होते, सुम्मा वलू मा अल असफ फिर यही लोग जिम्मेदार बन गए। अफसोस की बात तो यह है कि यही लोग जिम्मेदार बन गए किस चीज के, अमरा अबना इना व बना दीना हमारे बेटों और बेटियों के, हमारे कॉलेज और स्कूलों में अगर ये लोग ना होते, मारा आईना वाला तवहमना अन्नना सनरा यौमन बनातिल मुस्लिमीना यकशिफना अन सीकानिहिन्ना व अफखादिहिन्ना तो हम कभी ना देखते और कभी वहम और ख्याल में भी ना आता हमारे कि हम किसी दिन देखेंगे मुसलमानों की बच्चियों को कि वो अपनी पिंडलियाँ खोल रही हैं, व अफखादिहिन्ना बल्कि राने खोल रही हैं। लिल लुबते बिकुरत सल्ला बास्केट बॉल को खेलने के लिए, औल आरदिन फी हफलत रियाज़ा या नुमाइश के लिए, एक्सरसाइज के जश्न में जलसे में, औल इस्तियाफिन अला साहिल या मौसम गर्मा गुजारने के नाम पर साहिल पर, ولو بعث قاسم امين ومن شايعه على دعوته من رؤوس الفتنه وراوا الى ما انتهت اليه المراه بدعوتهم التي ارادوا بها غير هذا لاخذتهم الصعقه اور اگر قاسم امین کو دوبارہ زندہ کر دیا جائے اور جو اس کے ہم نوا ہیں على دعوتي اس کی دعوت میں ان کی तो औरतों की आज़ादी की निदा उन्होंने लगाई थी, तो जो उसके हमनवा फितने के सरगना हैं उनको अगर दोबारा ज़िंदा कर दिया जाए, वराओ इलामा और वो देखें कि औरत कहाँ तक पहुँच गई है उनकी दावत की वजह से, जिससे उन्होंने ये नहीं चाहा था, इसके अलावा उन्होंने तो वो मुखलिस थे लेकिन तरीक़ा सही इख्तियार नहीं किया, तो वो बेहोश हो जाते, लअख़ज़तहुम सअक़ा तो उनको बेहोशी पकड़ लेती अगर वो आज देखते इस हाल को, वो अक्किदु लका अन्ना ज़ालिकल अम्र फ़ी हक़ीक़तिही अतफ़हु व अहवनु मिम्मा तज़ुन्नु और मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि ये मामला दर हकीकत आसान है और हल्का है जितना तुम समझ रहे हो उससे ज़्यादा। वन्नल हदीसा अन हो यानी जिनसी याद का मामला और इसके बारे में गुफ्तगू करना वो ज़्यादा हो गया है, जितनी उसकी हकीकत है उससे ज़्यादा, आज़मो में वस्फ़ु अकबर असरन फिन नफ्स मिन फ़िली और इसको जो हाईलाइट किया जाता है और बयान किया जाता है जिनसियात को, ये ज़्यादा असर डालता है नफ्स में, मिन फ़िली
फी नफसी ही उसके अंदर जिन्सियात में जितनी तासीर है उससे ज्यादा। वलौला हादल फन, अगर ये आर्ट ना होता, फनुश्शेर, ये इबाही और आज़ादाना शेर और ये अफसाने और ये तस्वीर साजी का अमल, नंगी तस्वीरें बना, वलगीना और ये गाने बजाने का फन, लौला हादल लदी युजम्मिलुल मरअा, और ये चीज़ ना होती जो औरत को बनाओ सिंगार करके पेश करती है, वो युहस्सिनुल हुब्बा, और मोहब्बत को अच्छे अंदाज में अच्छे रंग में पेश करती है, लमा रअयत लतिल्क सिलतिल जिस्मियत फी नफ्सिका वला नफ्स गैरिका मिन अश्शबाब उशरा मिअशार मा तुहिस्सुहु अलयौम। तो तुम इस जिस्मानी ताल्लुक का अपने दिल में और किसी के दिल में, किसी नौजवान के दिल में दसवां हिस्सा भी नहीं महसूस करते जितना आज तुम महसूस कर रहे हो, यानी किसी औरत से ताल्लुक करने का जज्बा। ये सिर्फ आज आर्ट ने और औरियानियत ने, और ये जो ब्यूटी पार्लर ने, इसने ये सब मुज़य्यन कर दिया। इन्हा अमलिया कल अमलियात तिब्बिया, एक ऑपरेशन है जैसे डॉक्टर का ऑपरेशन होता है। इन्हा कदरतुन हक्कन, ये गंदा है वाकई, لذلك وضع الله لها هذا البنج زين الله تبارك وتعالى نے اس کے لیے یہ بنج رکھ دیا ہے۔ یہ سمجھ میں نہیں آیا جو کہ الذي يعمي ويصم، جو کہ اندھا بہرا کر دیتا ہے، فلا يرى المرء القبح فيها، تو آدمی اس میں قباحت نہیں دیکھ پاتا ہے، وهذا البنج، और ये बंज किया है, ये शहवत है। वलो फक्कर अल-मरु फीहा हादियन, अगर आदमी शहवत में थोड़ी देर गौर करे पुरसुकून अंदाज में, लो फक्कर फीहा बिअक्ल रअसी, अपने सर की अक्ल से गौर करे, अपने आसाब की अक्ल से नहीं, लमा रआहा, तो इस शहवत को वो उसी तरह से समझेगा जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि ये हल्की है, ज़्यादा इसके अंदर ताकत नहीं है। फी नफ्सी ही वहादी मुग़रियात कुल्लुहा, और ये असबाब फहश और बरंगेख्ता करने वाले असबाब, ला तअमलु अमला, ये अपना अमल नहीं करते हैं, वला तुक्तिल मुर्र मिन थमरिहा, और अपने कड़वे फल नहीं देते हैं, मालम यूजद रफीक सौ, जबकि बुरा साथी न मिले, जब तक के अल्लज़ी यदुल्लुका अला तरीक़िल फाहिशा, जो बुरा हम नशीन वो तुम्हें फहश का रास्ता दिखाता है, वो यूसीलु का इला बाबिहा, वो तुम्हें उसके दरवाजे तक पहुंचाता है, इन्हा कसैयारतिल कामिला अलउद्दा, ये मुग़रियात या असबाब फहश और असबाब तरगीब फिल फहश, ये उस गाड़ी की तरीके से जो हर एतबार से मुकम्मल हो असबाब के एतबार से, वहादा रफीक, और ये जो हम नशीन है बुरा, का जिना दी पेट्रोल है, वलैसा तमशी सय्यारतु मा कानत कुव्वतुहा इल्ला बिज़्ज़िना, और गाड़ी नहीं चलती है मगर पेट्रोल के जरिए, वकानी अस्मऊका तकूल, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आप कहना चाहते हैं कि हाजा हुआ दा, या आपने बीमारी तो बयान कर दी है, फमत दवा, अब इसका इलाज भी बताइए, दवा अन्नऊद इला सुन्नतिल्लाह, इलाज ये है इस उरियानियत का, इस फहाशी का और इस अनारकी के सैलाब का, जो जिन्सियात का सैलाब नौजवानों को बहाए ले जा रहा है, उसका इलाज ये है कि अल्लाह के कानून की तरफ लौटें, और तबाई अशिया और चीज़ों की फितरत की जानिब लौटें, अल्लाह ताला ने जिस फितरत पर उसको बनाया है, अल्लती तबअहा अलैहा, इन्नल्लाह मा हर्रम शैअन इल्ला अहल्ला शैअन मकानहू, अल्लाह ने कोई चीज़ हराम नहीं की है मगर उसका अल्टरनेट अल्लाह ताला ने हलाल में रखा है, हर्रम अल मुराबात, अल्लाह ने रिबा का मामला हराम किया है लेकिन तिजारत हलाल किया है, जिना हराम किया है तो शादी को अल्लाह ने हलाल किया है, तो इलाज है शादी, दवा हुआ जवाज,
अज़वाज वहदहू तरीकुल इस्लाह, शादी ही वो इस्लाह का तरीका है। वहाँ अख्तरहु अलल जमईयातिल इस्लामिया, बार बार क्यों रुक रहा है उबैद? अज़वाज वहदहू तरीकुल इस्लाह, ये शादी ही एक इस्लाह का तरीका है और मैं इस्लामी तंजीमों को ये तजवीज़ उनके सामने पेश करना चाहता हूँ और इस्लाही महफिलों इस्लाही कमेटियों के सामने ये तजवीज़ रखना चाहता हूँ तो अस्सिसा क़िस्मन जदीदन, कि वो एक सेक्शन की बुनियाद रखें अपनी तंजीम में, रग़बु शुब्बान, जिस सेक्शन का काम क्या हो कि शादी में तरगीब देना, यदुउहुम इलैह, वो नौजवानों को तरगीब दें और इसकी दावत दें और इसको आसान करके पेश करें, वयदुल्लुल खातिब अलल फतात, और पैगाम देने वाले को वो रहबरी करें किसी शरीफ खातून की, औरत की, अल्लती तस्लुहु लहु, जो उसके लिए मुनासिब हो, यस्लुहु लहा, और वो जिस औरत के लिए मुनासिब है आदमी, वयुक़रिदुहुल माल, उसको माल कर्ज दें अगर वो मुअस्सिर तंग हो। हज़ल इक्तराह, तो इस मेरी तजवीज़ की कुछ तफसीलात हैं और ज़ुयूल और ज़ेली बातें हैं, मन इस्तजाब लहू, जो इस पर अमल करना चाहेगा और इस पर लब्बैक कहेगा मैं उसकी तफसील उसको बता दूंगा, मेरे पास आए हो। फ़ैज़ा लम यतयस्सर लक अज़्ज़वाज, अगर तुम्हें शादी मैसर ना आए, वलम तुरी दिल फाहिशता, और तुम फहश काम भी ना चाहो, फलैसा इल्ला तसामी, तो फिर एक ही है कि हम बुलंदी पर जाएं, इन तमाम चीज़ों से बुलंद हो जाएं। वना ला उरीदु अन उअक्किद हादल फसल, और मैं इस फसल को, इस मज़मून को पेचीदा बनाना नहीं चाहता इसको मैं लिख रहा हूँ, लियकून मफहूमन वादिहन, मैं तो इसलिए लिख रहा हूँ ताकि वाज़े हो, मैं उसको मुस्तलाहात इल्म नफ्स से पेचीदा नहीं बनाना चाहता, लिज़ालिक अअमिदु इला मिसालिन, इसलिए एक मिसाल की तरफ मैं कस्द करता हूँ जो तुम्हें देना चाहता हूँ, अतरा इला इब्रीक़ शाई, क्या तुम देखते हो चाय की केटली को, अल्लदी युगला अलन्ना, जिसको आग पर तपाकर उसमें जोश दिया जाता है ताकि गर्म हो जाए चाय, इन्नका इन सद्दतहु, अगर तुम उसको बंद कर दो तो अहकम तसद्दहु, खूब ज़ोर से बंद कर दोगे और फिर नीचे से तुम आग भड़काओगे, फज्जरहुल बुखारुल महबूस, तो जो वो है क्या है, भाप जो रुकी हुई अंदर वो उसको फाड़ देगी अगर कहीं से सुराख नहीं होगा तो उसमें, वह इन खरक़तहु, और अगर वो तुम उसमें सुराख कर दोगे उसमें केटली में, तो सालमाउहु, तो फिर सुराख करने से वो पानी बह जाएगा, फ़ाहतरक़ल इब्रीक़, और वो जल जाएगी केटली, व इन वसलता भी ज़िराअन कबीरन, तो मतलब वो सब चाय बह जाएगी और वो केटली जलती रहेगी, तो सुराख भी नहीं कर सकते और बंद भी नहीं कर सकते, तो फिर तरीका क्या है? व इन वसलता भी ज़िराअन कबीरन का ज़िराअल क़ातिरा, अगर तुम उसमें वो एक निकलने का रास्ता लगा दो जैसा कि इंजन के होते हैं, तो फिर अदार अलकल मसना, तो वो तुम्हारी फैक्ट्री को चलाएगा
और ट्रेन को चला देगा, मतलब चाय बिकती रहेगी तुम्हारी, उससे निकालते रहो और देते रहो। वहाँ से उसमें जो निकलने का रास्ता होता है वो उसके पाइप होता है, चाय जहाँ से निकलती है, तो फिर काम चलता रहेगा और अजीब काम होगा। अमेल अजीब, तो अवला ये है कि हालत में पहली हालत जो हमने बताई है कि केटली बंद हो और भाप उसको दी जाए, वो है जो अपने नफ्स को महबूस करे, अन शहवती, अपनी शहवत से, फक्किरु फीहा, और उसमें बस फिक्र करता रहे, वो याकुफ अलैहा, और उसमें जुटा रहे, लेकिन अंदर ही अंदर वो भाप उसको फाड़ देगी। दूसरी हालत क्या है कि कोई सुराख कर दे, उसकी हालत है जो दलाल, गुमराही के रास्ते इख्तियार करते हैं और लज्जत की जगहों का कस्द करते हैं, हराम लज्जत की। और तीसरी हालत क्या है, हालतुल मुतसावी, वो मुतसामी बुलंदी की हालत है, बुलंद होने वाले की हालत है। तसामी यह है कि अंतुनफ्फिसा अन नफ्सिका, तुम अपने आप के इस बुखार को तुम कम करो भाप को, बिजोहदिन रूहीन, रूहानी कोशिश से, या अकली कोशिश से, या कल्बी कोशिश से, या जसद, यानी किसी एक्टिविटी में लग जाओ तुम, एक्टिविटी में लग जाओ। यस्तनफिदु हाज़िही अल-क़ुदरत अल-मुद्दख़रत, कोई रूहानी काम करने लगो, अकली तसनीफ़ तालीफ का मशगूल कर लो अपने आप को रूहानियत में या इल्मियत में, जो कोशिश, यस्तनफिदु, ये तुम्हारे अंदर जो ताकत है इसको ख़त्म करे धीरे धीरे, अल-मुद्दख़रा, जो जमा की हुई है, व युख़रिजु हाज़िही ताक़त अल-महबूसत, और इस महबूस ताकत को निकाले, बिल इल्तिजा इलल्लाह, कैसे हो सकता है, अल्लाह की तरफ आहुजारी करके, वल इस्तिग़राक फिल इबादा, इबादत में मुनहमिक होकर, अविल इन्क़िता इलल अमल, अमल की जानिब यकसू होकर, वल इन्ग़िमास फिल बहस, रिसर्च और तहकीक में डूब कर, या किसी फन में फारिग, फन के लिए फारिग हो कर उसको अपना मौजू बना लो, والتعبير عن هذه الصور التي تصورها لك غريزتك بالالفاظ شعرا, ये जो तुम तस्वीरें पाते हो, जिस तस्वीरें बनाता है तुम्हारा जिनसी जज्बा, आप इनकी ताबीर अल्फाज से करें, शेर कोई कहें, और बिल अलवान, या रंगों से करें, कोई तख्ती बनाएं आर्ट, और बिल अलहान, या कोई आप लहन लय इख्तियार करें नगमे की, या बिल जुहदिल जसदी, या फिर जिस्मानी कोशिश के ज़रिए से भी आप ख़त्म कर सकते हैं इस अंदर की ताकत को, और इक़बाल अला रियाज़ा, वर्जिश और एक्सरसाइज की तरफ तवज्जो करके, बदन की तरबियत पर तवज्जो देकर, या बिल बुतूलत रियाज़िया, या जो इसके हीरो बन जाओ, कोई बॉक्सर बन जाओ। वल इंसान यबनी, और इंसान ए मेरे बेटे, बस इतना ही रहने देते हैं, फिर इंशाल्लाह अगली नशिस्त हो जाएगा। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।